हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है 12 बाई 30 का वेस्ट फेस हाउस प्लान, जो कि 2 फ्लोर प्लान है। अपने एक क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पर मैंने इसको बनाया है। एलडीए द्वारा अलॉटेड ये प्लाट उनको मिला था। इस पर एक 1 फ्लोर, इसमें ग्राउंड फ्लोर बना के उन लोगों ने दिया था। कंस्ट्रक्शन काफ़ी पुराना था, तो उनकी रिक्वायरमेंट ये थी कि इस फ्लोर को तोड़कर फिर से न्यू डिज़ाइन कर दिया जाए, ताकि वो 2 लोगों को रेंट पर दे सकें। तो दोस्तों, आप लोग कोई और वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे हाउस प्लान्स के वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं। आप वहां जाकर 800 स्क्वायर फीट, 600 स्क्वायर फीट, 660 स्क्वायर फीट, 1200 स्क्वायर फीट, 1800 स्क्वायर फीट के बहुत सारे प्लान्स वहां पर अवेलेबल हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जाके वहां देख सकते हैं। और अगर आने वाले वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस करना होगा, और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करना होगा, ताकि जब मैं वीडियो डालूंगा आगे आने वाला तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और आप उसे देख सकेंगे। ठीक है, तो चलिए इस प्लान को शुरू करते हैं। 2 फ्लोर का प्लान है, वेस्ट फेस है। ये आप इसका 3D विजुअल देख रहे हैं। जिस तरीके से ये ग्राउंड फ्लोर दिख रहा है आपको, और ऊपर ये बालकनी दिख रही है हमारी फर्स्ट फ्लोर की। तो इसको 2D में देखते हैं। 2D में इस प्लान को पूरी तरीके से समझते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये बन रहा है आप लोगों का 400 स्क्वायर फीट का एलडीए हाउस। ठीक है, अभी इस समय काम चल रहा है यहाँ पर स्लैब का, और स्लैब में सरिया बिछाई जा रही है इस समय। सरिया कितनी पड़ रही है देखिए। इस तरफ कैंटिलीवर बीम्स पड़ रहे हैं इसमें 9 बाई 14 के, जिसमें 12 mm की 5 सरिया और 10 mm की 2 सरिया, क्योंकि जगह शार्ट है इसलिए इसका इस्तेमाल किया गया है। सनी, इस तरीके से ये काम चल रहा है। और यहाँ पर लगभग 400 स्क्वायर फीट की स्लैब है ये, जो कि कॉलम्स पे बनी हुई है, और इसका निर्माण हो रहा है। फुल फिनिश होने के बाद मैं आपको ये वीडियो फिर दिखाऊंगा।